अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एम शकील अवान पिजन क्लब। उम्मीद करता हूँ कि सब मेरे भाई खैर खैरियत से होंगे। जिन भाइयों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँच सके। जिन भाइयों को मेरी वीडियो पसंद है वो लाइक कर दें। आज मैं आपको अपने ओरिजिनल सियालकोटी कबूतरों का शौक़ कराऊँगा जी। ले भाईजान शौक़ करें ओरिजिनल सियालकोटी कबूतर। ये मेरे पास बड़ा ब्रीडर पेयर है सियालकोटी कबूतर का। आप कबूतर की खड़ी होनी चेक करें। मादी बिल्कुल तैयार है अंडे देने के लिए। नर मादी को दौड़ा रहा है। जिन भाइयों को कबूतर पसंद है वो वीडियो को लाइक कर दें। ओरिजिनल सियालकोटी कबूतर मैं इनको आपका हाथ में पकड़ कर भी शौक करवाता हूँ जी। आइज़ का क्लोज अभी चेक करूँगा जी। शौक कर सबसे पहले आपको सियालकोटी नर का शौक करवाते हैं जी। ये लें जी, शौक करें। आँख आँख का शौक करें जी। बहुत ही आला। ये लें इनका परों का शौक करें जी। बहुत बड़ा कपर है जी, बहुत बड़ा कुंदा है इसका। दूसरी तरफ का कुंदा चेक करवाता हूँ जी। बहुत ही आला जी। अब इसके पर चेक करें जी। देख रहे हैं इसका नामा पर। कितनी बड़ी बगल है इसकी। बहुत ही आला जी। मैं आपको इसके पंजों का शौक करवाता हूँ। खुश्क पंजों का मालिक है कबूतर जी। ब्रीडर कबूतर है ये वाला। बहुत ही आला जी। ओरिजिनल सियालकोटी कबूतर ये मुझे गिफ्ट आए थे जी शिराज भाई आफ्तरलाई की तरफ से। ये ले भाई उसकी मादी का शौक करें जी। ओरिजिनल सियालकोटी मादी का शौक करें जी। दूसरी साइड का मैं कुंदा चेक करवाता हूँ जी। शौक करें भाइयों। देख रहे हैं इसके नामा पर। दूसरी आँख का शौक करवाता हूँ। जिन भाइयों को ये कबूतर पसंद आए वो अपने राय का इज़हार करें। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार करें। ये इसके पंजे चेक करें जी। ये भी खुश पंजों की मालिक है।
ये लें भाईजान, दोनों की मैं खड़ी हूँ, आपको दिखाता हूँ जी। जिन भाइयों को वीडियो पसंद आए वो अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिए कमेंट सेक्शन में, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इसके जो पहले बच्चे थे वो मेरे पास माशाल्लाह अच्छी खासी उन्होंने परवाज़ की थी, 2.5-3 बजे तक की परवाज़ें थी उनकी। 5वें महीने में मैंने, पिछले 5वें महीने से बच्चे मैंने उड़ाए थे। अभी माशाल्लाह मादी फिर तैयार रहने के लिए जोल बनाई हुई मादी ने। जिन भाइयों को वीडियो पसंद आए वो अपना राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा।